हेलो गाइस, वेलकम टू आवर चैनल माय पेट्स इन्फो पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो गाइस, आज मेरी सब्सक्राइबर पलन राइडर की जो भी सारे बर्ड्स की सेटअप है, जो भी न्यू परचेज़ की है बर्ड्स वगैरह, जो भी पेट्स हैं उनके पास, आप लोगों को मैं ज़रूर दिखाने वाली हूँ। और गाइस, अगर पसंद आए लाइक करना, शेयर करना और अच्छे कमेंट ज़रूर करना, ताकि मैं नेक्स्ट टाइम और भी ज़्यादा मोटिवेट होकर मैं आप लोगों के लिए और अच्छे वीडियोज़ ला पाऊँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।